इंस्टाग्राम रील्स पर दिस वीडियो हैज़ नो साउंड, ये अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें और ये प्रॉब्लम क्यों हमारा इंस्टाग्राम रील्स पर आ रहा है और हम जो सॉन्ग बजाना चाहते हैं, हम जो सॉन्ग ओपन करना चाहते हैं, इस सॉन्ग पे क्यों आवाज़ नहीं आ रहा है, यानी कि साउंड नहीं आ रहा है। दोस्तों पूरा डिटेल्स में आज के इस वीडियो में बिल्कुल बताऊंगा, बट वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। गाइज एकदम छोटा सा वीडियो होगा, बिल्कुल आप सबको मैं सही और आसान सल्यूशन दूंगा। गाइज कभी कभी क्या होता है, हम लोग इंस्टाग्राम पर रील्स देखते हैं लेकिन हमारा कोई कोई रील्स पर दिस वीडियो हैज़ नो साउंड, ये इशू आ जाता है। इस प्रॉब्लम आने का मतलब ये है कि ये वीडियो का जो है साउंड बिल्कुल अवेलेबल नहीं है, यानी कि जो गाना है वो अवेलेबल नहीं है। दोस्तों इस पे बहुत लोग पूछेंगे कि सर इस पे अवेलेबल क्यों नहीं होगा, मैं बताता हूँ। देखिए कभी कभी क्या है ना, इंस्टाग्राम एक प्लेटफॉर्म है और इस पे गाना जो है ये एक अलग प्लेटफॉर्म का ये गाना होता है, ठीक है। यानी कि जो भी सॉन्ग होता है ये अलग प्लेटफॉर्म का होता है। कभी कभी क्या होता है, वो गाने को इंस्टाग्राम कंपनी जो है इसको हाइड कर देता है, ठीक है। ये गाना जो है अवेलेबल नहीं रहता है इंस्टाग्राम पर। ये जिस सॉन्ग से आपने स्टोरी को रील्स को बनाया था वही रील्स तो रह जाता है, लेकिन सॉन्ग जो है वो इंस्टाग्राम से हाइड हो जाता है। तो इसी के कारण जो है इंस्टाग्राम की तरफ से दिस वीडियो हैज़ नो साउंड ऐसे तरह बिल्कुल दिखाई देता है, क्योंकि ये गाना जो है ये हाइड हो चुका है, ठीक है। आई होप कि आप सबको पता हो गया है कि किसके कारण जो है ये वीडियो पे आवाज़ नहीं आ रहा है, दिस वीडियो हैज़ नो साउंड, ये प्रॉब्लम आ रहा है। बेसिकली आपका जो गाना है ये हाइड हो चुका है इंस्टाग्राम से, ठीक है। तो दोस्तों आई होप इस वीडियो के माध्यम से इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन आपको मिल गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को करिए लाइक और चैनल को करिए सब्सक्राइब। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।